बेआईन कफ सिरप चालाण बेले माड़ी बसला पाटनागढ़ पुलिस घटनास्थल 50 बोतल कफ सिरप जबत कर चालाण में संपृक्त थिबा 3 जण व्यक्ति को गिरफ्त कर कोर्ट चालाण कर बलांगीर चुड़ापाड़ी अंचल बेआईन कफ सिरप चोरा चालाण ने खबर पाई पुलिस चढ़ाऊ करथिला घटनास्थल कफ सिरप सह कारोबार में लिप्त थिबा पाटनागढ़ कोलपड़ार सुभाष मेहेर ब्रह्मपुरार भगवान बारिक चुड़ापाली गांव राजेश बेहेरा गिरफ होइथिबा ने सूचना दैछंती पाटनागढ़ एसडीपीओ। इनफॉरमेशन मिलला कि चूड़ापल्ली कफ सिरप नहीं दुईटा पिला गाड़ी में एसपी डायरेक्शन गोटे टीम फॉर्म कर इंटरसेप्ट करूँ गोटे हीरो होंडा साइन गाड़ी रखाई चेक कलु 50 एस्कप कफ सिरप मिलला ना हूँ सुभाष मेहर ऑफ कोलपड़ा पाटनागढ़ भगवान बारिक ब्रह्मपुर आठू आणुले राजेश बेहरा जी चूड़ापल्ली ताकू मध्य धरा है दुईटा मोबाइल 50टा एस्कप कफ सिरप और होंडा साइन सीज बोलाने जोड़ी होती हमारा पाटनागढ़ प्रतिनिधि करुणाकर बुडेक। करुणाकर, ये बेआईन कफ सिरप केउठी को चालाण होता किभली भाव में पुलिस पूरा घटनाक्रम उपरे नजर रखिथिला केते जण के बाबद रे गिरफ्त करा जायछि केबे ठारू ये कफ सिरप चालाण करा जाउथिला कोन सूचना पुलिस ए बाबद रे देउछि? निहाती स्निग्धा आप जानी दिनक पर नववर्ष एथपाई सबुठी नाच गीत और भोजी भात होता है और यही समय निशा कारबार वृद्धि पाई था जहाँ नजर रखी जो यही कफ सिरप लिप्त थी व्यक्ति मैंने कफ सिरप गुड़िक ठिकाना जगह पहुंचाऊे तो गतकाली जितेबले पाटनागढ़ जी अच्छा सुभाष मेहर एवं भगवान बारिक ये माने गोटे बाइक रे जितेबले माने चूड़ापाली गांव राजेश बेहरा ठारू कफ सिरप नहीं कि पाटनागढ़ आसुवा जहाँ खबर पाई एसपी एवं एसपी डायरेक्शन रे पाटनागढ़ एसडीपीओ गोटे टीम माने गठन कर काबू करथिला एवं बाटर से चढ़ाऊ करथिले तो एमान ठारू 50 गोटी कफ सिरप जबत करने सहित गाड़ी एवं एमान गिरफ्त बर्तमान कोर्ट चालाण कर जहाँ सूचना रही तो एमाने आनिकी एमाने जेहेतु नुआ वर्ष रही एमाने कफ सिरप बिकी थांते जेहेतु बेआईन भाव कफ सिरप पाटनागढ़ अंचल ये जो 3 जण व्यक्ति को पाटनागढ़ पुलिस वर्तमान गिरफ्त करिछि एमानंकर अपराधिक रेकर्ड कोन कहूछि कोन पूर्वरु भी एमती किछि तांको नारे क्राइम रेकर्ड रहिछि कि एवं पूर्वरु केते थरा एभली कफ सिरप चालाण करा जायछि जदि करा जायछि तबे केउ केउ स्थान को करा जायछि किभली भाबरे से दिगरे इंक्वायरी करा जिवो? देखु ये माने जो आणुले ये माने विक्रेता ये माने सेठू आनिकी माने पाटनागढ़ बिक्री करूथांते जेहेतु पाटनागढ़ गली कंदी आप जानवे कफ सिरप बिक्री होउची एवं कफ सिरप मिली थाए तो ये भी आनिकी बिक्री करथांते जेहेतु सेठारू 80 ରୁ 120 टंका किणिकी आनिकी माने एथि 250 ରୁ 300 टंका बिक्री करथांती तो जेहेतु नुआ वर्ष रही माने आणुले एवं जे राजेश बेहरा अछंती से होचंती मास्टर माइंड सेठू माने से विभिन्न अंचल को से माने तार माल सप्लाई करि थाए तो गतकाली जेतेबेले माने आणुथिले माने पुलिस खबर पाइथिला एवं ग्राहक ठारू जेतेबेले माने से माने आनिकी बाटरे हमकु काबू करथिला तबे काहा ठारू केमती जो पचरा उचरा करबा पर जणा पड़थिला से राजेश बेहरा ठारू आणथिले एवं पर से मानकु जे कि 3 जण व्यक्ति के वर्तमान सुधा गिरफ्त करछि तो यह खाली भात हांडी गोटे कहि परिबा स्निग्धा कारण पाटनागढ़ अंचल विभिन्न गाँ मानकरे आपण गली कंदी रे ए बेआईन कफ सिरप वृद्धि पाउछि दिनकु दिन एवं बहुत लोक निशाग्रस्त होइकि सर्वशांत होउतबा जहाँ खबर मिलुछि तो पुलिस पाई गोटे बड़ चैलेंज कारण दीर्घ दिन है निशा कारबार चलुछि तो पुलिस हाथ माने बर्ती जाउछंती यदिओ काँ भाग कौन स्थान रे एमती धरा पड़ुछंती तथापि बहुत अभियुक्त वर्तमान मध्य कफ सिरप कारबार रे लिप्त रहउछंती। ओके, धन्यवाद करुणाकर बुडेक हमारा पाटनागढ़ प्रतिनिधि फोन लाइन जोड़ी होइथिले सविशेष सूचना संपर्क रे देउथिले।